हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अनअकैडमी स्टूडियोज ब्रिज। माई सेल्फ संजय राठी। तो आपकी इसरो की तैयारी अच्छी चल रही होगी। 12 जनवरी को एग्जाम है और माइक्रोवेव वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट फॉर इसरो एंड इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम। ओके, और उसमें भी एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दैट इज डायरेक्शनल कपलर। तो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं डायरेक्शनल कपलर। साथ में हम बनाएंगे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स, बात करेंगे हम कपलिंग फैक्टर के बारे में, आइसोलेशन फैक्टर के बारे में, डायरेक्टिविटी के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, अंत तक बने रहिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा। ओके, दिस इज वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। चलिए, तो ये है डायरेक्शनल कपलर, ये है एक्चुअल फिगर। तो यहां आपको दिख रहे होंगे 4 टर्मिनल्स P1, P2, P3 एंड P4 और डबल वेवगाइड्स नजर आ रही है। इसके बारे में हम पूरा डिटेल में पढ़ने वाले हैं। देन दैट इज द एक्चुअल फिगर। ये है 1 पोर्ट, 2nd पोर्ट, 3rd पोर्ट एंड 4th पोर्ट, राइट। तो ऐसा ये दिखाई देता है एक्चुअल में, लेकिन हमें समझना है कि न्यूमेरिकल में कैसे दिखाई देगा और कैसे न्यूमेरिकल्स आएंगे। तो देखिए, ये है इसका सिंबल फॉर न्यूमेरिकल, राइट। तो 1 लाइन दैट इज द मेन वेवगाइड, ये है 2nd, मीटर्स लगे हुए हैं। इस न्यूमेरिकल को हम सॉल्व करेंगे। दिस इज वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल। इस न्यूमेरिकल के साथ आपके डायरेक्शनल कपलर के पूरे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। देन अनदर न्यूमेरिकल है ये, इस पर हमें समझ में आएगा कि रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट का क्या रोल है। ये आपका न्यूमेरिकल आया है इसरो एग्जाम में, ये आपके सामने है, राइट। 2018 इन ईसी ब्रांच। उसके बाद है जस्ट व्हाट इज द एस मैट्रिक्स ऑफ डायरेक्शनल कपलर। अनदर न्यूमेरिकल, डायरेक्शनल कपलर, द कपलिंग फैक्टर, व्हाट इज द कपलिंग फैक्टर। ओके, ये अब इस वीडियो के बाद आप इन सभी क्वेश्चंस का जवाब देने के लिए कैपेबल हो जाओगे। ओके, याद रखिएगा, ये है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अबाउट मी, माई सेल्फ संजय राठी। आई एम हैविंग 18 years of teaching experience in the field of competitive exams like GATE, engineering services, PSUs, ISRO, DRDO. ओके, तो मुझे पता है अपने एक्सपीरियंस के साथ कि ये जो टॉपिक है, दैट टॉपिक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी आप रिटर्न में भी देखोगे इसे और साथ में इंटरव्यू में भी पूछा जाता है। देन I have qualified engineering services exam 3 times in electronics and telecommunication branch, and you can follow me on unacademy.com at the rate of Sanjay KR Rathi 27. Why Unacademy Plus? अभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि Unacademy Plus सब्सक्राइब क्यों किया जाए। तो मैं आपको बता देता हूं, अगर आप लेंगे 1 सब्सक्रिप्शन तो आपको मिलेंगे अनलिमिटेड एक्सेस। मींस जितनी भी टॉप फैकल्टीज हैं उन सब के वीडियोस आप यहां देख सकते हैं, उनकी लाइव क्लास कर सकते हैं। डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस होगा, टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगी फ्रॉम द टॉप एडुकेटर्स। दिस टिप्स एंड ट्रिक्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू क्रैक एग्जाम लाइक इसरो, गेट, इंजीनियरिंग सर्विसेज। ओके, फिर डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, डाउनलोडेबल वीडियोस है, पीडीएफ है, सेशंस है, और सबसे बड़ी बात जो होने वाली है वो है रियल टाइम इंटरेक्शन विद द एडुकेटर्स। आप उनसे बात कर सकते हैं, उनके साथ चैट कर सकते हैं। अगर आप अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करने का प्लान कर रहे हैं तो यूज कीजिए माय कोड राठी लाइव एंड गेट द 10% डिस्काउंट। तो सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है फॉर 1 month, 3 months, 6 months, 12 months एंड 24 months के लिए। अगर अभी आप रिवीजन करना चाहते हैं तो आप 3 months का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। आप 1 month के लिए भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां भी हो रही हैं स्पेशल क्लासेस एंड रेगुलर कोर्सेज फॉर गेट, इंजीनियरिंग सर्विसेज एज वेल एज फॉर इसरो। देन अगर आप इसे मोबाइल पर वॉच करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल इंस्टॉल कीजिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप और वहां सब्सक्राइब कीजिए गेट में। वहां आपको मिलेंगे सभी सब्जेक्ट्स की क्लासेस। Again, the fee structure is same for mobile. It is available for 1 month, 3 months, 6 months, 12 months and 24 months. Right? अगर आप अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करने का प्लान कर रहे हैं तो यूज कीजिए माय कोड राठी लाइव एंड गेट द 10% डिस्काउंट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं
डायरेक्शनल कपलर, वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो ये है इसका एक्चुअल फिगर। अब हम देखते हैं कि हमें कैसे समझना है व्हाट इज द डायरेक्शनल कपलर। तो डायरेक्शनल कपलर में दो वेवगाइड है, दैट इज द प्राइमरी वेवगाइड, दिस वन इज द सेकेंडरी वेवगाइड, राइट, प्राइमरी एंड सेकेंडरी वेवगाइड। अब उसके बाद देखिएगा यहां जो टर्मिनल है दैट इज द पोर्ट 1, इसका अपोजिट पोर्ट 2, दिस इज 3 एंड दिस इज व्हाट 4। So sometimes primary is also called main waveguide, okay, main waveguide है और ये secondary waveguide है। यहां से मेन पावर जा रहा है आपका, यहां देखिएगा यहां से मेन पावर निकला और ये यहां मूव कर रहा है, तो यहां इसे बोलते हैं PI। PI का मतलब है इनपुट पावर, PR का मतलब है रिसीव्ड पावर। आपने पावर दिया है तो कहीं ना कहीं तो रिसीव होगा, तो PI एंड व्हाट PR। उसके बाद कुछ ऐसा अरेंजमेंट करना है कि ये पावर यहां से कपल्ड होकर यहां आ जाए, राइट, इस पोर्शन पर वो आ जाए। कितना कपल्ड होकर आ जाए, तो हमें मान लीजिए कुछ मेजर करना है या कुछ पावर थोड़ा सा अमाउंट चाहिए, तो ऐसा कुछ अरेंजमेंट कीजिए कि यहां से पावर आ जाए PI/100 और ये यहां रिसीव हो गया, PF बोला जाता है इसे। तो PF इज व्हाट फॉरवर्ड पावर, PF is equal to forward power और that is also called coupled power, जो आपने साइड में कपल्ड करके ले लिया है। ओके, तो देखिए मेन वेवगाइड में पावर जा रहा है वो बहुत ज्यादा है और आपको एक रिक्वायरमेंट है थोड़े से पावर की, तो आपको कुछ ऐसी डिवाइस चाहिए जो उस पावर को वहां से कपल कर सके। पूरा पावर बाहर नहीं लाना है, उसका बस कितना चाहिए 1/100 टाइम्स या 1/1000 टाइम्स या 1/10,000 टाइम्स पावर चाहिए, तो हमने उसको यहां से बाहर निकाल लिया। ओके, अब क्या है, कुछ पावर अगर यहां परफेक्ट मैचिंग नहीं होगी तो यहां से रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा और इधर आ जाएगा, दैट पावर इज कॉल्ड बैक पावर, दैट पावर इज व्हाट बैक पावर। अब समझना क्या है, कौन कौन सी चीज वांटेड है और कौन सी चीज अनवांटेड है। जो इंसिडेंट पावर है वो तो वांटेड है, वो तो अंदर आए गई, और जो फाइनली जो यहां रिसीव हो रहा है वो भी वांटेड है, यहां से गया और यहां रिसीव हो रहा है। और जो आपने साइड में कपल करके लिया है PF दैट इज कॉल्ड फॉरवर्ड पावर, वो भी वांटेड है, राइट। बहुत सारे यूजेस है, मैं भी और भी यूजेस बताने वाला हूं उसके। तो ये यहां आ गया पावर, ये भी वांटेड है। तो फिर अनवांटेड क्या है, अनवांटेड यहां से जो बैक जा रहा है, जो रिफ्लेक्ट बैक होके यहां से आ रहा है, वो बैक पावर जो है वो अनवांटेड है, राइट। तो आइडियली PB क्या होना चाहिए, आइडियली PB शुड बी इक्वल टू व्हाट 0, PB शुड बी इक्वल टू 0। आइडियल कंडीशन है, प्रैक्टिकली कभी भी ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो फिर दो डिवाइसेस को कंपेयर करना पड़ेगा, और दो डिवाइसेस को कंपेयर करना है तो आपको चाहिए व्हाट फिगर ऑफ मेरिट। ओके, तो इसके फिगर ऑफ मेरिट्स क्या हैं वो देखिएगा। पहला जो फिगर ऑफ मेरिट है वो है कपलिंग फैक्टर, कपलिंग फैक्टर दैट इज कॉल्ड C। व्हाट इज द C, 10 log of PI/PF, 10 log of PI/PF। PI का कितना पोर्शन PF में कन्वर्ट हो रहा है। नॉर्मली C इज इक्वल टू 20 dB, राइट। अगर आप यहां पे 20 dB यूज करोगे तो 20 इज इक्वल टू 10 log ऑफ PI/PF। 20 कैंसिल कीजिए और यहां से आपको पता चल जाएगा PF इज इक्वल टू PI/100। तो इतना पोर्शन PI/100 पोर्शन जो है वो यहां कपल्ड हो रहा है। अगर कपलिंग फैक्टर की वैल्यू कितनी है 20 dB, अगर आप इसे 40 dB ले लेते कपलिंग फैक्टर तो यहां आ जाता है PI/10,000। इज इट क्लियर। तो ये है वैल्यू कपलिंग फैक्टर, ये वांटेड है। नेक्स्ट है दूसरा आपका जो फैक्टर आता है, तो यहां हम फिर डायग्राम बना लेते हैं। ये है, दिस इज द PI, दिस इज द PR, दिस इज द PF, दिस इज द बैक पावर PB।
तो दूसरा जो फैक्टर है वो है डायरेक्टिविटी, डायरेक्टिविटी डी। अब देखो मेन पावर को कहां डायरेक्ट करना था, वहां से यहां कपल्ड करना है, ये वांटेड है। इज इट क्लियर? तो हमने बताया ये वांटेड है, तो यहां आपने ले लिया वांटेड, ये आ गया आपका सी, वो हमने निकाल लिया। लेकिन इसमें से कुछ पावर बैक हो गया, बैक यहां, ये अनवांटेड है। तो जो दोनों का रिलेशन है ना वो डायरेक्टिविटी है, राइट? तो डायरेक्टिविटी इज नथिंग बट 10 लॉग ऑफ पीएफ बाई पीबी। लॉग बेस टू 10 है, ध्यान रखिएगा, पीएफ बाई पीबी। अब देखिए आइडियली पीबी क्या होना चाहिए, आइडियली पीबी इज इक्वल टू 0, तो डायरेक्टिविटी क्या होना चाहिए, इनफाइनाइट। बैक पावर शुड बी 0, तो डायरेक्टिविटी 0, सॉरी इनफाइनाइट। ये आपको क्वेश्चन पूछेगा व्हाट इज द आइडियल वैल्यू ऑफ डी। इज इट क्लियर? दैट इज इनफाइनाइट। अब प्रैक्टिकली जो होता है, प्रैक्टिकली D इज इक्वल टू 60 dB, ये नॉर्मल वैल्यू पाई जाती है 60 dB। अगर आप 60 इज इक्वल टू लिखोगे 10 लॉग ऑफ, लॉग बेस टू 10 है, PF बाई PB, 10 कट गया, आपको आ जाएगा PF बाई PB इज इक्वल टू 10 टू द पावर 6। तो व्हाट इज द PB इज इक्वल टू PF डिवाइडेड बाई 10 टू द पावर 6। इसका मतलब है PB इज वेरी वेरी लेस देन व्हाट PF होना ही चाहिए, आइडियली तो ये 0 होना चाहिए, तो ये बेटर है, बढ़िया है, राइट? तो नॉर्मली 60 dB पाया जाता है, लेकिन आइडियल वैल्यू पूछेगा तो ध्यान रखिएगा 60, सॉरी इनफाइनाइट, नॉट 60 dB। व्हाट इज द आइडियल वैल्यू, इनफाइनाइट। इसकी सी की कोई आइडियल वैल्यू नहीं है, आपको जितना पावर कपल्ड करना है, ये नॉर्मल वैल्यू है, 20 dB भी हो सकता है, 30 dB भी हो सकता है, 40 dB भी हो सकता है, 60, जितना आपको पावर कपल्ड करना है। लेकिन डायरेक्टिविटी की आइडियल वैल्यू है, क्योंकि पीबी की आइडियल वैल्यू होनी चाहिए 0। इज इट क्लियर? तीसरा जो फैक्टर होता है दैट इज द आइसोलेशन फैक्टर। यहां अब आपने यहां से दिया पीआई, कुछ पावर यहां कपल्ड होके बन गया पीएफ, बाकी यहां रिसीव हो गया पीआर, और यहां आ गया बैक। पीआई पीआर में बदला, नो प्रॉब्लम, पीआई पीएफ में बदला, नो प्रॉब्लम, पीआई लेकिन किस में नहीं आना चाहिए, पीबी के फॉर्म में नहीं आना चाहिए। तो देयर शुड बी आइसोलेशन बिटवीन दीज टू पोर्ट 1 and 4। तो इसको बताने के लिए होता है आइसोलेशन फैक्टर, आइसोलेशन फैक्टर। नाउ व्हाट इज द आइसोलेशन फैक्टर, आई इज इक्वल टू 10 log of PI by PB. Is it clear? What is the ideal value of PB? Again 0. So what is the direct isolation factor? Infinite. Ideally PB is equal to 0. Isolation factor is infinite. यह है आइडियल वैल्यू, ठीक है ना, आइडियल। तो आपने देखा डायरेक्टिविटी की आइडियल वैल्यू क्या होनी चाहिए, इनफाइनाइट। आइसोलेशन फैक्टर के आइडियल वैल्यू क्या होनी चाहिए, इनफाइनाइट। नाउ आइसोलेशन फैक्टर को हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, आइसोलेशन फैक्टर इज 10 log ऑफ PI बाई PB। आप इसे क्या लिख सकते हो, 10 log ऑफ, दिस इज द 10 log ऑफ PI बाई PF इंटू PF बाई PB। अब आप इसे लिख सकते हो 10 log ऑफ PI बाई PF प्लस 10 log ऑफ PF बाई PB। देखो व्हाट इज द PI बाई PF, C, व्हाट इज दिस, D, एंड दिस इज द I। तो आइसोलेशन फैक्टर इज नथिंग बट C प्लस D। व्हाट इज द नॉर्मल वैल्यू ऑफ C, 20 dB. What is the normal value of D? 60 dB. So what is the normal value of I? 20 plus 60 means what? 80 dB. अब अगर आप यहां 80 dB रख देंगे और इसे सॉल्व करेंगे आप, तो आपको दिखाई देगा PB is nothing but PI divided by 10 to the power 8. PB is equal to what? PI divided by 10 to the power 8. That's very very small, negligible. और ये सबसे बढ़िया क्या है, डायरेक्शनल कपलर है।
ओके तो आपको समझ में आ गया होगा कि व्हाट इज द आइडियल वैल्यू ऑफ डी एंड व्हाट इज द आइडियल वैल्यू ऑफ आई एंड व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन आइसोलेशन फैक्टर, कपलिंग फैक्टर एंड व्हाट डायरेक्टिविटी। ओके देन अब हम बात करते हैं सिमेट्रिकल डायरेक्शनल कपलर की। सिमेट्रिकल डायरेक्शनल कपलर देखिए व्हाट इज द सिमेट्रिकल डायरेक्शनल कपलर। अगर आप देखते हैं डायरेक्शनल कपलर तो आपको ऐसा दिखाई देगी, टू वेव गाइड्स, फिर आप बना लीजिए टू वेव गाइड्स, यस, फिर नेक्स्ट बना लीजिए टू वेव गाइड्स, इसी डायग्राम को मैं 4 बार बना रहा हूं, 1 2 3 और 1 4, यस। नंबर दे देते हैं 1 2 3 4, दिस इज द पोर्ट नंबर 1 2 3 4, 1 2 3 4 और ये भी आ गया आपका 4। ओके आप ध्यान से समझिएगा कैसे जा रहा है पावर। अगर पावर इनपुट यहां से है तो ये पी आई है, तो इसके जस्ट डायगोनली अपोजिट होता है पी एफ, इसके सामने वाला हो जाएगा पी आर और इसका बैक वाला हो जाएगा पी बी। इसका मतलब इंसिडेंट के हिसाब से ये पी आई तो पी आर, ये पी बी और ये पी एफ, ये मैंने अभी बताया। अब दूसरा देखिए आप, अगर आपने डायरेक्शन चेंज कर दी, यहां आपने बोला यहां से पी आई अंदर, ओके नो इश्यू, जा सकता है, तो उसके जस्ट जो डायगोनल आएगा ये हो गया आपका पी एफ, यहां से जो आएगा वो हो गया आपका पी आर, राइट, तो ये हो गया आपका पी एफ और इसके अपोजिट हो गया पी बी। अब दोनों में थोड़ा सा समझ लीजिए, फिर तीसरा चौथा मैं बताता हूं आपको। अगर ये पी आई है तो उसके सामने वाला पी आर हो गया, ये पी एफ हो गया, ये पी बी हो गया, तो डायगोनली अपोजिट इसका कपलिंग फैक्टर यहां से सी है, राइट। लेकिन आपने इंसिडेंट पावर की डायरेक्शन बदल दी तो सिमेट्रिकल है, इससे अपोजिट वाला बन जाएगा पी आर, ये हो जाएगा पी एफ, ये हो गया पी बी। यहां हम चाहते थे 1 में से कुछ भी जाए तो 3 से बाहर ना आए, मतलब 1 and 3 शुड बी आइसोलेटेड। यहां हम चाहते हैं 2 से बाहर जाए, 2 से कोई चीज अंदर जाए तो किससे बाहर ना आए, 4 से कुछ ना बाहर आए, इसका मतलब 2 and 4 शुड बी व्हाट आइसोलेटेड। देखो सिमेट्रिकल है, आपने डायरेक्शन चेंज की पूरा। मेन वेव गाइड ये दोनों सेम है। अब देखते हैं यहां क्या हो रहा है। यहां देखिए, अगर आपने यहां से पीआई दिया नीचे से, देखिए अभी आपने ऊपर से दिया था, थर्ड पोर्ट से पीआई दिया तो इसके जस्ट अपोजिट ये हो जाएगा आपका व्हाट पीएफ, ये आ गया आपका सी, यहां आएगा आपका पीआर और यहां आ गया आपका बैक पावर। इसका मतलब 1 में दोगे तो 3 से कुछ बाहर नहीं आना चाहिए और 3 में दोगे तो 1 से बाहर नहीं आना चाहिए। इसका मतलब 1 and 3 शुड बी व्हाट आइसोलेटेड। अब इसका अपोजिट देख लेते हैं, लास्ट पॉइंट। अगर आपने 4 में से इनपुट दिया, फोर्थ वन पीआई, अभी आपने यहां से दिया था, ये गया ये बैक पावर, तो इसके जस्ट डायगोनली यहां हो जाएगा आपका व्हाट पीएफ, इसके अपोजिट आ जाएगा व्हाट पी रिसीव्ड, आर मतलब रिसीव्ड पावर, और इधर आएगा जो वापस रिफ्लेक्ट होकर, दैट इज कॉल्ड बैक पावर। अब आप क्या चाहते हो, अगर 4 में दे तो 2 से बाहर नहीं आना चाहिए, और यहां क्या था 2 में तो आप दे रहे हैं, राइट। इनपुट किस में दिया आपने, 2 में दिया, तो किससे बाहर नहीं आना चाहिए, 4 में, मतलब 2 and 4 आर व्हाट आइसोलेटेड पोर्ट्स। ओके, आइसोलेटेड का मतलब है देयर जो रिलेशन है ना वो आपका क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए। तो हमें 4 पैरामीटर इसके पता चल रहे हैं, वो देखेगा S13 is equal to S31 is equal to 0, these are called S matrix, okay, और S13 is equal to S31 is equal to 0, similarly S24 is equal to S42 is equal to what, 0, 2 and 4 are isolated port, 1 and 3 are isolated port। अगर आप S पैरामीटर जानते हैं तो बहुत बढ़िया, और नहीं जानते हैं तो आप मेरी स्पेशल क्लासेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन अनअकैडमी प्लस पर, वहां पूरी क्लासेस है, आज ही इनरोलमेंट करवाइए। इज इट क्लियर, कोई चार्जेस नहीं है स्पेशल क्लासेस के। वहां मैंने माइक्रोवेव पर 3 क्लासेस ली हैं जिसमें मैंने पूरा एस पैरामीटर्स की प्रॉपर्टीज भी बताई है, राइट। तो वहां से आप देख सकते हो, वहां से आप समझ सकते हो, इंट्रोडक्शन समझ सकते हो। इंट्रोडक्शन पे ऑलरेडी एक यूट्यूब में वीडियो आया हुआ है,
वो आप देख सकते हो। ये सेकंड पार्ट है। और भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो 9899940096 पर। ओके, तो ये देखिएगा, ये है S13 S31, ये आइसोलेटेड है इसलिए 0। दूसरा, कोई भी पावर आप पोर्ट में दे रहे हो ना तो वहां से कुछ भी बाहर नहीं आ रहा। देखिए पीआई में दिया, यहां से कुछ बाहर नहीं आ रहा, इसका मतलब इट इज अ परफेक्टली मैच्ड। सिमिलरली आपने यहां से दिया तो कुछ बाहर नहीं आ रहा है, यहां से आपने पीआई दिया तो भी पीआई से कुछ भी बाहर नहीं आया, राइट। अगर कुछ वहां से बाहर आता रिफ्लेक्ट बैक होके जिस पोर्ट में आपने इनपुट दिया है, तब हम बोलते हैं कि वो परफेक्टली मैच्ड नहीं है। लेकिन जिस भी पोर्ट से आप इनपुट देते हो वहां से कुछ भी बाहर नहीं आ रहा है, इसका मतलब आइडियली ऑल द 4 पोर्ट्स आर परफेक्टली मैच्ड। और जब सभी पोर्ट परफेक्टली मैच्ड है तो व्हाट इज द S11 इज इक्वल टू S22 इज इक्वल टू S33 इज इक्वल टू S44 इज इक्वल टू व्हाट 0, राइट। तो ऑल द 4 पोर्ट्स आर परफेक्टली मैच्ड, दैट्स व्हाई दीज एलिमेंट्स आर व्हाट 0। ओके, तो ये हो गया 0। अब हम लोग देखते हैं, तो ये है S पैरामीटर ऑफ डायरेक्शनल कपलर। What are the S parameter? S11, S12, S13, S14, S21, S22, S23, S24, S31, S32, S33, S34, S41, S42, S43, S44. This is the S मैट्रिक्स ऑफ डायरेक्शनल कपलर। जितने पोर्ट होते हैं उतने बाई उतने का मैट्रिक्स होता है। इट इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स। देयर आर 4 पोर्ट्स एंड दैट्स व्हाई 4 क्रॉस 4 मैट्रिक्स। इज इट क्लियर? अब मुझे जो जो एलिमेंट मालूम है, ये देखिए, ऑल द 4 एलिमेंट्स आर 0 बिकॉज ऑल द 4 पोर्ट्स आर परफेक्टली मैच्ड। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया, ये पूरे डायगोनल एलिमेंट्स देख रहे हो 0 है, राइट। दूसरी बात, कौन कौन सा आइसोलेटेड पोर्ट है? मैंने कहा था 1 and 3 आर आइसोलेटेड। S13 इज इक्वल टू S31 इज इक्वल टू 0, S24 इज इक्वल टू S42 इज इक्वल टू 0 बिकॉज दिस 2 आर आइसोलेटेड। तो S13 यहां देखिए 0, ये रहे 0, ये देखिए 0, और S31 ये 0, राइट। उसके बाद S24 ये 0, और उसके बाद S42 ये 0। मैच कर लो। और बाकी आप बोलोगे सर ये P और JQ क्या है? अभी इतना डिटेल में जाने का हमारे पास टाइम नहीं है, तो ध्यान रखिएगा, ये है S मैट्रिक्स फॉरवर्ड डायरेक्शनल कपलर। तो जहां जहां आपको रिलेशन दिख रहा है, जहां 1 और 2 के बीच में रिलेशन दिख रहा है वो P है, बाकी अपोजिट डायगोनल एलिमेंट्स आपका JQ है। और साथ में एक प्रॉपर्टी याद रखिएगा, P स्क्वायर प्लस Q स्क्वायर इज इक्वल टू 1। दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर डायरेक्शनल कपलर। P स्क्वायर प्लस Q स्क्वायर इज इक्वल टू 1। कई बार क्या होता है, इसे A कर देगा और इसे J भी कर देगा, तो भी ध्यान रखिएगा, A स्क्वायर प्लस B स्क्वायर इज इक्वल टू व्हाट 1। एंड दैट इज द S मैट्रिक्स फॉर डायरेक्शनल कपलर, राइट। इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, तो ध्यान रखिएगा कैसे बनाना है। ये अगेन एक शेप है डायरेक्शनल कपलर का, राइट। जैसा कि मैंने पहले कहा, अब आपको बात अच्छे से समझ में आ रही होगी। पोर्ट 1 है और उसके अपोजिट साइड का पोर्ट 2, और पावर जो कपल्ड होकर यहां से आ रहा है वो है पोर्ट 3, और इसके नीचे एक और पोर्ट, राइट, पोर्ट 4। इट इज अ 4 पोर्ट डिवाइस। देन अब देखते हैं हम लोग वर्किंग क्या है इसकी। तो वर्किंग बस याद रखिएगा, यहां पर है 2 होल डायरेक्शनल कपलर, 2 होल डायरेक्शनल कपलर। देखिए बीच में दीवार है, यहां पर हमने 2 होल बना लिए, यस। ये है पोर्ट 1, दिस इज द पोर्ट 2, दिस इज द पोर्ट 3 एंड दिस इज व्हाट पोर्ट 4। यस। अब इसमें आपको क्वेश्चन क्या पूछेगा, इसका भी फंक्शन है पूरा, कैसे कैंसिल होता है, कैसे ऐड होता है, राइट। बिल्कुल सिमेट्रिकल चारों साइड से। यहां से पावर जाएगा और यहां से जाने के बाद सीधा जा रहा है,
ये इनपुट पोर्ट है, ये रिसीविंग पोर्ट है। कुछ पावर यहां निकल के इधर बढ़ जाएगा, राइट, और कुछ पावर यहां आ जाएगा, और कुछ पावर यहां से निकलेगा, दो पार्ट में आ जाएगा, कुछ इधर आएगा और कुछ स्प्लिट होकर इधर आ जाएगा। तो देखिए होल से पावर रिफ्लेक्ट हुआ, नीचे आया, रेडिएट आउट हुआ, और रेडिएट आउट होने के बाद दो पार्ट में बढ़ गया, कुछ 4 की तरफ जा रहा है, कुछ 3 की तरफ जा रहा है, राइट। सिमिलरली ये वाले में से भी आया, कुछ 4 की तरफ जा रहा है, कुछ 3 की तरफ जा रहा है। यहां जो आ रहे हैं, अगर मैं इसे नाम दे दूं 1 1 डैश और इसे मैं नाम दे दूं 2 2 डैश, तो यहां फेज का अरेंजमेंट ऐसा है कि यह पावर यहां ऐड हो जाएंगे और यहां से हमको मिलेगा पीएफ, और यहां फेज का अरेंजमेंट ऐसा है कि यहां पावर एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे और पीवी मिलेगा व्हाट, आइडियली 0। तो ये है, तो ये पॉसिबल है कि ये जो गैप है ना, ये वाला गैप, ये द गैप बिटवीन द टू होल्स, ठीक है ना, तो गैप बिटवीन टू होल्स शुड बी इक्वल टू odd multiple of lambda g by 4, that is 2n plus 1 into lambda g by 4, where n is equal to 0 1 2 3 4 and so on। तो जो गैप है ना, जो लेंथ है बिटवीन द टू व्हाट होल, इट शुड बी ऑड मल्टीपल ऑफ लैम्डा जी बाई 4, तभी ये काम कर पाएगा। यहां पे पावर ऐड हो जाएगा और यहां कैंसिल आउट हो जाएगा। यहां तो रिसीव होना ही है, यहां मिलेगा फॉरवर्ड पावर, यहां मिलेगा बैक पावर। थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो प्रॉपर कैंसिलेशन नहीं होगा, प्रॉपर एडिशन नहीं होगा। इसलिए जरूरी है कि टू होल के बीच में जो गैप है ना, दैट शुड बी ऑड मल्टीपल ऑफ लैम्डा जी बाई 4। ओके, तो ये है कहानी। तो ये आप याद रख लीजिएगा, व्हाट इज द लैम्डा जी, लैम्डा जी इज कॉल्ड गाइडेड वेवलेंथ, राइट। अब हम न्यूमेरिकल देख लेते हैं। तो ये है फर्स्ट न्यूमेरिकल, द इंसर्शन लॉस ऑफ द डिवाइस अंडर टेस्ट शोन इन द गिवन फिगर। इंसर्शन लॉस, इंसर्शन लॉस का मतलब होता है किसी भी डिवाइस में अगर आपने पावर भेजा पी आई और यहां से आया पी आउट, तो डेफिनेटली अगर पी आउट पी आई के बराबर है, इसका मतलब डिवाइस के अंदर से कोई लॉस नहीं हुआ है, राइट। लेकिन अगर पी आउट पी आई से कम है, पी आउट पी आई से कम है, इसका मतलब उस सर्किट से जब इंसर्ट किया गया पावर और जब बाहर निकला तो डेफिनेटली देयर इज सम लॉस। तो वो जो रेशियो है दैट इज कॉल्ड इंसर्शन लॉस। तो इंसर्शन लॉस इज नथिंग बट I is equal to 10 log of PI by P out, 10 log of PI by P out। अब देखो ये लगा हुआ है एक डायरेक्शनल कपलर, दैट इज द सिंबल फॉर द डायरेक्शनल कपलर। हमेशा देखिएगा डायरेक्शनल कपलर, ये आपका मान लीजिए प्राइमरी वेव है तो क्रॉस दिखेगा आपको, और ये है आपका, यहां लगा देगा 1 मीटर, यहां भी लगा सकता है 1 मीटर। ये अगर पी आई है तो ये बन जाएगा पी आर, और ये बन जाएगा आपका पी एफ, और इसके अपोजिट वाला बन जाएगा पी वी। तो ये जो मीटर है नॉर्मली होता है बोलोमीटर। बोलोमीटर का काम होता है माइक्रोवेव पावर को मेजर करना। देखो एक क्वेश्चन आपका और तैयार हो गया, जो पावर मेजर करने के लिए हम लोग कौन सी डिवाइस यूज करते हैं, बोलोमीटर। ओके, तो बोलोमीटर लो पावर को मेजर करने के लिए यूज होता है, पॉइंट ध्यान रखिएगा। तो यहां पावर मीटर मेजर कर रहा है, ये फॉरवर्ड पावर मेजर करेगा और ये बैक पावर मेजर करेगा, और ये है रिसीव्ड और ये है इनपुट। अब ये है सिंबल फॉर डायरेक्शनल कपलर। तो ध्यान रखिएगा यहां पोर्ट नंबर लिखा रहता है 1 2 3 एंड व्हाट 4। देन अब देखिए यहां अगर इसको मैं 1 बोल रहा हूं तो ये इसका हो गया 2, और यहां आ गया इसका अपोजिट, ये 3 और ये है 4। और ये जो सिंबल है ना दैट इज फॉर परफेक्टली मैच्ड लोड, ये एरो दिया हुआ है, दिस इज फॉर मैच्ड लोड। मैच्ड लोड का मतलब है जितना पावर उसके पास आएगा वो सभी पावर को क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। इज इट क्लियर? अब हम लोग बनाते हैं ये न्यूमेरिकल। तो देखिए अगर मुझे इंसर्शन लॉस चाहिए तो मुझे पता करना होगा पी आई कितना है, यहां ये पी आई, और यहां से पी आउट कितना है, पी आउट, तभी उस फॉर्मूले में लगा पाओगे 10 log ऑफ पी आई बाई पी आउट। तो देखिएगा कपलिंग फैक्टर कितना दिया हुआ है 20 dB। तो मैंने आपको पहले बताया था यहां से कोई पावर जो होगा वो कपल्ड होकर ऐसा जाएगा,
और यहां बनेगा PF1 और ये है PI। सिमिलरली P आउट का कुछ पावर कपल्ड होकर ऐसा जाएगा और ये बनेगा PF2 और इस PF2 की रेटिंग हमें पता चल रही है, तो ये है PF2 और ये है PF1 और कपलिंग फैक्टर दिया हुआ है 40 dB। तो मैं इसके लिए लिख सकता हूं कपलिंग फैक्टर इज इक्वल टू 10 log ऑफ कितना है भाई, यहां से PI अंदर गया है, PI अपॉन व्हाट PF1 और ये दिया हुआ है आपको 40 dB। लॉग लॉग हटाइए, आपको यहां से पता चल जाएगा व्हाट इज द PI इज इक्वल टू 10 to the power 4 of PF1। व्हाट इज द PF1 0.1 मिलीवाट और 0.1 को 10 to the power 4 से मल्टीप्लाई करो 10 to the power 3 मिलीवाट। दिस इज द वैल्यू ऑफ PI। उसके बाद आप देखिए ये जो P आउट है ना, थोड़ा समझना है, ये P आउट का ये मेजर करते हुए इधर जा रहा है, अब इसको मेजर करेगा P आउट। तो डायरेक्शनल कपलर का ये इनपुट बन गया और ये बन गया आपका PF। तो बताइए आप क्या लिखोगे, व्हाट इज द कपलिंग फैक्टर हियर 30 dB। तो इसके लिए आप लिखोगे 30 dB इज इक्वल टू 10 log ऑफ, इसमें इनपुट कितना जा रहा है P आउट अपॉन फॉरवर्ड पावर है PF2, तो इज इक्वल टू 10 log ऑफ P आउट बाई PF2। PF2 मीटर की रीडिंग है 0.01 मिलीवाट, लॉग लॉग 30 तो ये हो जाएगा आपका 10 to the power 3 इज इक्वल टू P आउट बाई 0.01। तो व्हाट इज द P आउट, 0.01 इंटू 10 to the power 3 मीन्स 10 मिलीवाट। मल्टीप्लाई कर लीजिए, इज इट क्लियर, 10 मिलीवाट। अब आपके पास ये है 10 to the power 3 मिलीवाट, वो है 10 मिलीवाट। यहां रख दीजिए आइसोलेशन फैक्टर 10 log ऑफ 10 to the power 3 अपॉन 10 दैट इज 100 और ये आ गया आंसर 20 dB। log बेस टू 10 है, आप इतना निकाल लेंगे तो आंसर है 20 dB इज दी आंसर। व्हाट इज आंसर B। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनाते हैं। चलिए इसको आप लोग ट्राई कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम इसे सॉल्व करेंगे, राइट। अब मैं आपको कंसेप्ट बता दूं, पावर यहां से जा रहा है 10 मिलीवाट, यहां पे शॉर्ट सर्किट है। अगर शॉर्ट सर्किट है तो रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट, व्हाट इज द रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट, -1, पूरे पावर को रिफ्लेक्ट बैक करेगा और ये मेजर करेगा। अभी हम देखते हैं इसरो में एक क्वेश्चन कैसा आया हुआ है, उसे बनाते हैं, फिर इसे हम देखेंगे। जब तक आप दिमाग लगाइए कि इसको कैसे बनाना है। ये देखिए, ये है इसरो का क्वेश्चन, इसमें ध्यान दीजिएगा। अ 4-port डायरेक्शनल कपलर हैज 4:1 पावर स्प्लिटिंग रेशियो। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस पावर स्प्लिटिंग रेशियो, राइट, एंड हैज डिसिपेशन लॉस ऑफ 3 dB। अब देखो अभी तक ये वर्ड नहीं आया था, डिसिपेशन लॉस ऑफ 3 dB। द कपलर डायरेक्टिविटी इज 40 dB, कपलर की डायरेक्टिविटी 40 dB है, ये दिया हुआ है आपको। कपलर ये सिंबल होता है और ये सब ऑप्शंस दिए हुए हैं। क्या पूछा है, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ इनपुट पावर P1, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ इनपुट पावर P1 will go to ports P2 and P3। तो अगर ये P1 is nothing but PI, ये हो गया P2 means what received और ये हो गया आपका फॉरवर्ड पावर। तो PR और PF पूछ रहा है। डायरेक्टिविटी यहां पर दी हुई है 40 dB, लेकिन डायरेक्टिविटी तो रिलेशन बताता है किसके बीच में, PB एंड PF के बीच में, उसके बारे में तो कुछ पूछ नहीं रहे। तो यहां एक नया वर्ड आया है 4:1 पावर स्प्लिटिंग रेशियो। तो यहां पर समझ लीजिएगा पावर स्प्लिटिंग रेशियो 4:1। क्या मतलब है, जब आपका PI पावर जाएगा तो ये यहां जाएगा और यहां फॉरवर्ड में इसमें जाएगा, PF बनेगा, राइट। तो 4:1 के रेशियो में जाना चाहिए। अगर ये 4 पार्ट है तो ये 1 पार्ट होगा। और 4:1 कैसे निकालते हैं, FT लगाइए। अगर यहां पर देखा जाए तो PR इज इक्वल टू हो जाएगा PI डिवाइडेड बाई 4 + 1 इंटू वॉट 4, मतलब 4/5 PI। एंड व्हाट इज द PF, PI डिवाइडेड बाई 4 + 1 इंटू 1, दैट इज द 1/5 PI। तो ये है 4:1 में पावर स्प्लिट हो जाएगा, राइट।
व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डायरेक्टिविटी डी? वो तो है आपका 10 log ऑफ पीएफ अपॉन पीबी। लेकिन अभी वो पीबी की बात नहीं कर रहा है, पीएफ की बात नहीं कर रहा है, आपको तो ये चाहिए। दूसरी बात, अभी इसने बोला कि 3 dB का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। 3 dB देखिए लिखा हुआ है, डिसिपेशन लॉस ऑफ व्हाट, 3 dB। मतलब पावर एंटर किया, पहुंचने से पहले ही उसमें 3 dB का लॉस हो गया, मतलब पावर 3 dB से कम हो गया। तो व्हाट इज एक्चुअल पावर इनपुट कितना हुआ? तो देखो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 3 dB? 3 dB इज इक्वल टू 10 log ऑफ जो पीआई एंटर किया, जो एक्चुअल में पीआई एंटर कर रहा है, पीआई डैश, यहां ये पीआई डैश, तो यहां भी हमें पीआई डैश करना पड़ेगा, यहां भी हमें पीआई डैश करना पड़ेगा, ये भी पीआई डैश, ये भी पीआई डैश, क्योंकि 3 dB का लॉस निकालना है। तो 3 dB आप निकालिए, 10 डिवाइडेड बाई 0.3 आ जाएगा, log ऑफ पीआई बाई पीआई डैश निकालिए, log बेस टू 10, राइट, सीधा सीधा आपका आता है व्हाट, log ऑफ 2 इज व्हाट 0.3, तो एंटी लॉग कितना होगा 2, और यहां से पता चला पीआई डैश इज नथिंग बट पीआई बाई 2, मतलब सीधा हाफ पावर हो गया। आप 3 dB बैंडविड्थ पढ़ते हैं ना, 3 dB बैंडविड्थ का मतलब है पावर सीधा कितना हो गया, हाफ हो गया। मतलब अगर आप यहां से पीआई एंटर कर रहे हो तो पीआई नहीं जाएगा, राइट, पीआई का क्या हो गया, लॉस हो गया, ये 1/2 हो गया। तो एक्चुअल में अंदर कितना जा रहा है, पीआई डैश, और वही 4:1 रेशियो में टूट गया, वही 4:1 रेशियो में टूट गया। तो बताइए व्हाट इज द एक्चुअल पीआर? एक्चुअल पीआर हो गया 4/5 इंटू वॉट, पीआई बाई 2, तो आपका कितना आ गया 0.4 पीआई, एंड व्हाट इज दिस 1/5 इंटू पीआई बाई 2, दैट इज नथिंग बट 0.1 पीआई। और यहां पर पीआई को उसने क्या बोला है, P1, और इसे बोला है P2, और इसे बोला गया है P4। तो अब देखते हैं जरा आंसर, सॉरी यहां पर क्या बोला गया है, देखिएगा P3, कपलर पावर को बोला गया है P3, तो इसे P3 कर लीजिए, नो इश्यू नाम में, यस, वापस आ जाइए। तो ये जा रहा है, लॉस हो गया, तो अंदर जाएगा पीआई डैश, और यहां से बाहर आएगा 0.4 पीआई, अभी हमने निकाला, और यहां से बाहर आएगा 0.1 पीआई, एंड दैट इज आंसर। 0.4 P1, 0.1 P1, ओके, P1 कर लीजिएगा क्योंकि इनपुट पावर को दिया हुआ है P1। तो समझिए व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्प्लिटिंग रेशियो, एक नया आ गया, राइट। तो स्प्लिटिंग रेशियो का मतलब है 4:1 में वो रह जाएगा। समटाइम इसको कपलिंग रेशियो भी बोलते हैं, कपलिंग रेशियो मतलब कितना रिसीव्ड होना है, कितना कपल्ड करना है, तो 4:1 के रेशियो में आपको करना है। तो एफटीवी लगाना है 4:1, डिवाइडेड बाई 5 करके 4 से मल्टीप्लाई कीजिए, डिवाइडेड बाई 5 करके 1 से मल्टीप्लाई कीजिए, एंड दैट इज द आंसर। अगर आपको इस क्वेश्चन में डायरेक्टिविटी पूछ लेता, डायरेक्टिविटी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 40 dB, और आपको पूछ लेता बैक पावर, तो अब देखिए आपके पास फॉरवर्ड पावर पता है 0.1 पीआई, तो इसका यूज करके आप बैक पावर निकाल सकते हैं। ये रहा आपके पास फॉर्मूला डायरेक्टिविटी, राइट, ये आपको पता है। तो 10 log ऑफ पीएफ, व्हाट इज द पीएफ, 0.1 पीआई डिवाइडेड बाय व्हाट, पीबी। अब आप यहां से निकाल सकते हो पीबी इन टर्म्स ऑफ व्हाट, पीआई और पी1, और यहां पे पीबी का नाम क्या दिया है, P4, तो हम बता सकते हैं P4 इन टर्म्स ऑफ व्हाट, P1। डायरेक्टिविटी दी हुई है 40 dB, रख दीजिए और बना लीजिए। ये हो गया एक क्वेश्चन, ओके। अब लास्ट, जब तक आपने सोच लिया होगा इस क्वेश्चन के बारे में, अब देखिए इसमें क्या है, दिस इज वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर दैट। तो देखिए यहां से 10 मिलीवॉट पावर जा रहा है, इस मीटर की रीडिंग जितनी दी हुई है 0.01 माइक्रोवाट। हमें नॉर्मली जो टेंडेंसी है ना, हम लोग समझते हैं ये पीआई है, उसके सामने वाला पीएफ होगा, उसके इधर वाला पीआर होगा, और ये होगा बैक पावर। क्या पूछा है, द कपलर डायरेक्टिविटी। तो पहले तो आप याद रखिएगा व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर डायरेक्टिविटी, 10 log ऑफ पीएफ बाई पीबी। तो हमको लग रहा है पीएफ तो ये है, पीएफ ये, अब बस क्या निकालना है, पीबी। लेकिन बात देखिए यहां पर क्या लिखा हुआ है, 20 dB कपलिंग फैक्टर। व्हाट इज द कपलिंग फैक्टर, 20 dB। तो C इज इक्वल टू 20 dB। व्हाट इज दिस, 10 log ऑफ पीआई बाई व्हाट, पीएफ।
10 log ऑफ पी आई बाई पी एफ। पी आई कितना दिया हुआ है 10 मिलीवॉट, तो यहां से आप देखिए ये हो जाएगा आपका 2 एंटी लॉग निकालिए 100, यहां दिया हुआ है 10 मिलीवॉट डिवाइडेड बाई पी एफ, तो बताइए व्हाट शुड बी द पी एफ। पी एफ यहां से आना चाहिए 0.1 मिलीवॉट, और देखिए इस मीटर की रीडिंग कितनी आ रही है 0.01 माइक्रोवॉट। 0.01 माइक्रोवॉट, दैट्स वेरी वेरी लेस। ये कपल्ड पावर नहीं हो सकता, ये कपल्ड पावर नहीं है, ये बैक पावर है। अब बोलोगे ऐसा कैसे हो गया, ये देखिए यस ये शॉर्ट सर्किट है। जब कोई भी चीज शॉर्ट होती है तो व्हाट इज द रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट। अगर आप रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट की बात करोगे रूट ओवर पी आर बाई पी आई, दैट इज द रिफ्लेक्टेड पावर अपॉन इनपुट पावर इज इक्वल टू ZL माइनस Z0 अपॉन ZL प्लस Z0। Z0 इज द कैरेक्टरिस्टिक्स इंपेडेंस, ZL इज द लोड। शॉर्ट सर्किट में ये 0 हो गया, माइनस Z0 अपॉन 0 प्लस Z0, दैट इज द 1 माइनस 1। तो जितना पावर अंदर गया वो पूरा का पूरा रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा, तो यहां से रिफ्लेक्ट बैक हो गया। अब मैं ऐसे समझ रहा हूं ना, तो ये इस डायरेक्शन में नहीं, ये अपोजिट डायरेक्शन में इनपुट लेने वाला है। तो सर्किट देखिए क्या बन रहा है, ये शॉर्ट सर्किट, नो इश्यू, ये बना हुआ है डायग्राम, ये शॉर्ट सर्किट। यहां से आपने दिया इनपुट पावर, राइट, कितना दिया हुआ है 10 मिलीवॉट। ये है डायरेक्शनल कपलर, डायरेक्शनल कपलर इस डायरेक्शन में नहीं, डायरेक्शनल कपलर इस डायरेक्शन में वर्क कर रहा है। ये लगा हुआ है मीटर, पावर वापस जा रहा है और वापस आ रहा है। अब इसके लिए कितना पावर 10 मिलीवॉट गया था, 10 मिलीवॉट वापस आएगा। 10 मिलीवॉट अंदर गया था, शॉर्ट सर्किट ने उसको रिफ्लेक्ट बैक कर दिया। डायरेक्शनल कपलर इस डायरेक्शन में पड़ रहा है, क्योंकि मैंने कहा था सिमेट्रिकल है। तो ये अगर इनपुट है तो इसके इधर वाला क्या हो जाएगा, राइट, ये हो गया आपका व्हाट फॉरवर्ड पावर, ये हो गया आपका व्हाट बैक पावर, राइट। अगर यहां पे इसने परफेक्टली मैच्ड लोड दिया हुआ है तो पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन हमें पीएफ तो पता चल ही गया ना। और पीबी मीटर की रीडिंग है, व्हाट इज द रीडिंग ऑफ मीटर 0.01 माइक्रोवाट, और ऑलरेडी हम पीएफ निकाल चुके हैं। व्हाट इज द पीएफ 0.1 मिलीवॉट। व्हाट इज द डायरेक्टिविटी, डायरेक्टिविटी हमें पता है D इज इक्वल टू 10 log ऑफ PF बाई वॉट PB। ध्यान दीजिएगा, यूनिट का बहुत ध्यान रखना, 0.1 PF 0.1 मिलीवॉट, और PB दिया हुआ है 0.01 माइक्रोवॉट, मतलब 10⁻³ मिलीवॉट, राइट। ध्यान दीजिएगा PB 0.01 माइक्रोवॉट को आप लिख सकते हो 0.01 इंटू 10⁻³ मिलीवॉट। कैलकुलेशन देखिए आप चेक कर सकते हो, राइट, ये हो गई वैल्यू। तो बस इसमें प्रिकॉशन क्या रखना है, ये डायरेक्शनल कपलर इधर से इधर नहीं, डायरेक्शनल कपलर इधर से इधर रीड कर रहा है। आप बोलोगे इतना सोचना, यस ऑब्जेक्टिव है, 4 ऑप्शन आपके सपोर्ट के लिए दिया हुआ है, आपको ध्यान लगाना है। इतना कम बैक पावर नहीं हो सकता, सॉरी पीएफ नहीं हो सकता, ये जरूर बैक पावर है। वो बैक पावर के फॉरवर्ड पावर निकालने के लिए आपको दिया हुआ है ना 20 dB कपलिंग फैक्टर, निकाल रहे हो, क्या इतना आ रहा है 0.1 मिलीवॉट, नो, इट्स माइक्रोवॉट में आ रहा है, वो भी बहुत ही कम आ रहा है। तो आपको दिमाग लगाना होगा, इट इज नॉट फॉरवर्ड पावर, इट इज व्हाट बैक पावर। इतना प्रिकॉशन रखिए, क्वेश्चन बन जाएगा। और यहां से अब आप आंसर निकाल सकते हो 10 log ऑफ, देख लीजिएगा 10⁻⁻3, ये हो गया 10⁻⁵। यहां कैलकुलेशन 0.1 कट गया, ऊपर जाके 10⁴ दिख रहा है आपको, ये 0.1 कट गया 10⁴, तो ये आ जाएगा आपका 40 dB। तो 40 dB इज द आंसर, ये है, दैट इज द डायरेक्टिविटी, कपलर डायरेक्टिविटी, राइट। ये थे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स, इतना कर लीजिए और आपके सभी न्यूमेरिकल्स बनने लग जाएंगे। ये क्वेश्चन है जिसमें आपको डायरेक्ट पूछा हुआ है, ये किसका एस मैट्रिक्स है, डायरेक्शनल कपलर का, खत्म। ये आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, व्हाट इज द कपलिंग फैक्टर इन डीबी, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। कपलिंग फैक्टर इन डीबी इज नथिंग बट, देखिए ये P1 है, ये P4 है, यही PF है, राइट, और ये PI है। तो कपलिंग फैक्टर इज नथिंग बट C इज इक्वल टू 10 log ऑफ PI मतलब P1 अपॉन PF मतलब P4, P1 अपॉन P4, आंसर इज A, फिनिश। तो चलिए, होप सो आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। एक एक टॉपिक से आप एग्जाम निकाल सकते हो। कहावत आपने सुनी है, बूंद बूंद से क्या भरता है, घड़ा भर जाता है।
तो आप एक एक टॉपिक स्ट्रांग कीजिए, डायरेक्शनल कपलर में कमांड कीजिए, सीधा क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, आपसे बनेगा। और वैसे भी इसरो का कट ऑफ कम चला जाता है, एक एक चुन चुन कर क्वेश्चन बनाइए, आप जरूर इसरो में सेलेक्ट हो जाएंगे। ओके देन, तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक करना ना भूलिएगा। जितना ज्यादा आप लाइक करेंगे, कम से कम मिनिमम 100 लाइक्स चाहिए, तब जाकर मैं नेक्स्ट वीडियो के बारे में सोच पाऊंगा कि आप इसे वाकई एंजॉय कर रहे हैं। माइक्रोवेव बड़ा टॉपिक है, आपको रिवीजन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप मेरे वीडियोस देखते जाएंगे, आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। राइट, अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हिट कीजिएगा बेल आइकन, राइट, फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन। और अगेन मैं बोल रहा हूं, चैनल लाइक जरूर कीजिएगा। देन थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड गुड लक।